नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास है पल्सर। आप देख सकते हैं RAS 200 है हमारे पास। देख सकते हैं हमने गाड़ी को खोल के रखा हुआ है। इस गाड़ी के अंदर सेल्फ स्टार्ट का प्रॉब्लम है। सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही है। तब सेल्फ का हम बटन दबाएंगे तो कट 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 इस तरह का आवाज़ आता है, लेकिन सेल्फ जो इंजन को घुमा नहीं रहा है और इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है। एक बार मैं इसका प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ। पहले हम इग्निशन स्विच को ऑन कर लेता हूँ। ये हमने इग्निशन स्विच को ऑन कर लिया। अब सेल्फ का बटन दबाएंगे तो देख सकते हैं हम सेल्फ का बटन दबा रहे हैं तो कट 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 इस तरह का आवाज़ आ रहा है, लेकिन गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही। जब भी आपके पास इस तरह का प्रॉब्लम आए तो इसमें दो प्रॉब्लम हो सकता है। या तो इसका स्टार्टर का जो कार्बन ख़राब हुआ होगा, या तो फिर ऐसा हो सकता है स्टार्टर रिले ख़राब हो गया होगा, या तो स्टार्टर का जो रिले से सेल्फ तक जो वायर आया हुआ है, वायर कहीं बीच में से कटा हुआ है। इस तरह का इसके अंदर प्रॉब्लम आ सकता है। तो चलो एक एक करके हम चेक करना स्टार्ट करते हैं। चेक करने के लिए सबसे पहले हम स्टार्टर मोटर के पास आएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्टर मोटर लगा हुआ है। स्टार्टर मोटर में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वायर लगा हुआ है सीधा हमारे रिले से आया हुआ है, स्टार्टर रिले से। इसमें 12 वोल्ट की सप्लाई आती है, तो इसमें हम चेक करेंगे 12 वोल्ट की सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर आ रही है 12 वोल्ट की सप्लाई, स्टार्टर बटन दबाने पर समझ लेना में मोटर खराब है। अगर नहीं आ रही है तो इसके आगे हमें स्टार्टर रिले चेक करना है और वायरिंग चेक करना है। चेक करने के लिए हमें लेना है टेस्टिंग बल्ब। आप देख सकते हैं हमने टेस्टिंग बल्ब लिया है। टेस्टिंग बल्ब का एक वायर जो है हमें कहीं बॉडी में टच कर देना, अर्थिंग दे देना है, और दूसरा वायर जो है हमें इसके स्टार्टर के वायर में लगाना है और सेल्फ दबा के चेक करना है। तो हम सेल्फ दबाएं के चेक करेंगे तो देख सकते हैं हम सेल्फ को दबा रहे हैं तो टक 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 आवाज़ आ रही है, लेकिन बल्ब नहीं जल रहा है। तो आपने देखा जब हम सेल्फ दबा रहे हैं तो आवाज़ तो आ रही है, लेकिन बल्ब नहीं जल रहा है। बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब है यहाँ पे जो 12 वोल्ट की सप्लाई नहीं आ रही। तो अब हम क्या करेंगे, इसका वायरिंग चेक करेंगे और स्टार्टर का रिले चेक करेंगे। तो चलते हैं रिले के पास और चेक करते हैं। अब हम चलेंगे स्टार्टर रिले के बाद। यहाँ पे देख सकते हैं लगा हुआ है स्टार्टर रिले। ये रिले काम तो कर रहा है, लेकिन हम चेक करेंगे हम सप्लाई 12 वोल्ट की स्टार्टर मोटर तक भेज रहा है कि नहीं। इसके लिए हम स्क्रू ड्राइवर लेंगे। स्क्रू ड्राइवर की मदद से डायरेक्ट जो है 12 वोल्ट की सप्लाई स्टार्टर तक भेजेंगे। तो यहाँ पे दोनों वायर को, रेड कलर के वायर को डायरेक्ट करेंगे हम, इस तरह से आपस में काट करेंगे। तो आपने देखा डायरेक्ट करने के बाद गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई। तो स्टार्टर रिले में आप ये देख सकते हैं बैटरी का वायर है, बैटरी 12 वोल्ट की सप्लाई आती है। ये वाला वायर जो है हमारा स्टार्टर मोटर में गया हुआ है। ये जो स्टार्टर रिले जो है आउटपुट भेजता है 12 वोल्ट की सप्लाई, जो स्टार्टर मोटर हमारा काम करता है। तो रिले काम तो कर रहा है, लेकिन 12 वोल्ट की सप्लाई बाहर नहीं, आउटपुट नहीं भेज रहा है। तो हम एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ टेस्टिंग बल्ब की मदद से। स्टार्टर बटन दबाने में कट कट आवाज़ आ रहा है, इसका मतलब है रिले काम कर रहा है हमारा स्टार्टर रिले, लेकिन रिले 12 वोल्ट की सप्लाई बाहर भेज रहा है आउटपुट की नहीं, वो हमें चेक करना है। तो उसे चेक करने के लिए देख सकते हैं टेस्टिंग बल्ब का अर्थिंग वायर हमने लगा दिया बैटरी में। अब एक वायर हम यहाँ पे चेक करेंगे जो बैटरी वायर आया हुआ है। देख सकते हैं 12 वोल्ट की सप्लाई हमारा स्टार्टर रिले तक आ रहा है बैटरी से डायरेक्ट। अब यही वाला सप्लाई जो स्टार्टर बटन दबाने के बाद आउटपुट भेजता है या इस वायर में, तो इस वायर से बाहर आ रहा है आउटपुट नहीं। देख सकते हैं स्टार्टर बटन दबा रहे हैं तो यहाँ बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब रिले काम तो कर रहा है, लेकिन आउटपुट बाहर नहीं भेज रहा है। मतलब 12 वोल्ट की सप्लाई बाहर नहीं भेज रहा है, जो सप्लाई स्टार्टर मोटर तक नहीं जा पा रही है, जिसकी वजह से हमारा जो है स्टार्टर मोटर काम नहीं कर रहा है। तो हमारा स्टार्टर, इसका जो है स्टार्टर रिले ख़राब है, तो रिले को हम नया डालेंगे। तो देख सकते हैं हमारे पास नया रिले है, स्टार्टर रिले ओरिजिनल बजाज का है। इसको हम इसके अंदर फिट करेंगे। तो देख सकते हैं इसके अंदर हमने इसके अंदर स्टार्टर रिले नया फिट कर दिया है। एक बार हम इसको गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करके दिखाते हैं आपको। तो आपने देखा अब हमारी गाड़ी सेल्फ से स्टार्ट होने लगी है। हमारी गाड़ी का जो सेल्फ स्टार्ट का प्रॉब्लम था बिल्कुल सही हो चुका है। तो हमारी गाड़ी के अंदर जो स्टार्टर रिले था, ये स्टार्टर रिले काम तो कर रहा था अंदर से, लेकिन कंटेक्ट बराबर नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से 12 वोल्ट की सप्लाई ये बाहर नहीं भेज रहा था स्टार्टर मोटर के लिए, जिसकी वजह से प्रॉब्लम था। तो वीडियो अगर हमारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।